यूजिंग अ फुल फ्रेम कीबोर्ड बहुत ज्यादा क्लटर्ड कर देता है आपके वर्क स्पेस को। इंस्टेड एक्सचेंजिंग इट विथ अ स्लिम स्मॉल एंड कॉम्पैक्ट कीबोर्ड। मैंने रिसेंटली स्विच किया कॉस्मिक बाइट अस्त्रा पे, जो कि एक छोटा सा हैंडी एंड पोर्टेबल वायरलेस प्लस वायर्ड कीबोर्ड है, जिसको आप ब्लूटूथ एंड वायर्ड दोनों में यूज कर सकते हो। एंड ये एक RGB कीबोर्ड है जिसमें आप बहुत सारे मोड्स भी चेंज कर सकते हो। एक हैवी बिल्ड क्वालिटी के साथ आता है इस प्राइस रेंज में एंड इस फॉर्म फैक्टर में। ये एक पहला ऐसा कीबोर्ड है जिसमें आपको वॉल्यूम रॉकर देखने को मिलता है इतने कम प्राइस रेंज में। लाइक आप इसको 4000 to 4500 में परचेज कर सकते हो। इसके लिंक्स आपको मेरे बायो में मिल जाएगी एंड इसका एक फुल डिटेल वीडियो मेरे यूट्यूब चैनल पे है, तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो एंड उधर जाके पूरी वीडियो भी देख सकते हो। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।